हेलो नमस्कार दोस्तों, नए बाउल सॉल्यूशन चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज का वीडियो उन लोगों के लिए है जो लोग अस्थमा, बलगम वाली खांसी, सूखी खांसी की समस्या से परेशान हैं। दोस्तों, आज बात करेंगे कफरो एलएस सिरप के बारे में और इसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में, और जानेंगे ये सिरप कैसे काम करता है, इसके क्या क्या साइड इफ़ेक्ट हैं और किन लोगों को इसका प्रयोग नहीं करना चाहिए। सिरप इंग्रेडिएंट्स कॉम्बिनेशन: टर्ब्यूटालाइन, गुआइफेनासिन, ब्रोमहेक्साइन। दोस्तों, टर्ब्यूटालाइन का उपयोग अस्थमा को ठीक करने में होता है। यह हमारे वायुमार्ग की नली की दीवारों को साफ करता है और उसे खोलता है, जिससे सांस लेने में आसानी होती है। गुआइफेनासिन और ब्रोमहेक्सिन सीने और गले में बलगम के जमाव को कम करता है, जिससे यह आसानी से मुंह के रास्ते बाहर निकल सके। दोस्तों, इस सिरप का इस्तेमाल डॉक्टर की सलाह से ही करें, नहीं तो इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं, जैसे लाल चकत्ते पड़ना, मतली या उल्टी होना, खुजली, जलन होना, घबराहट होना जैसे लक्षण देखने को मिल सकते हैं। इस सिरप का प्रयोग प्रेग्नेंट महिलाएं, स्तनपात महिलाएं और हार्ट के पेशेंट को नहीं करना चाहिए। दोस्तों, इस तरह की और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें।